सर्दियां आते ही परिवार के किसी न किसी मेंबर को सर्दी, जुखाम, खांसी, जकड़न जरूर हो जाता है। तो दोस्तों बहुत ही आसान से एक घरेलू नुस्खे के जरिए इन सभी बीमारियों का इलाज करेंगे। स्वागत है आपका मेरे चैनल A to Z फूड मेकिंग में। तो चलिए दोस्तों इस आसान से घरेलू नुस्खे को बनाने चलते हैं। यहाँ पे हमने अदरक ले लिया है, जिनको धोकर छील लेंगे। अदरक बड़ी साइज का लें जिसको छीलने में आसानी रहेगा। अदरक की तासीर गर्म होती है, जिसका सेवन सर्दियों में करने से हमारे शरीर में गर्मी बनी रहती है। अगर किसी के सीने में कफ जकड़ा हो तो इस अदरक को खाने से कफ पिघल के शरीर से बाहर आ जाएगा, जिससे उसे काफ़ी राहत मिलेगा जकड़न से। यहाँ पे हमने सभी अदरक को छील लिया है। छीले हुए अदरक को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे ताकि मिक्सी में पीसने में आसानी हो। आप चाहें तो इसको सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं। अदरक को जब भी धोएं बहुत ध्यान से धोएं, क्योंकि उसके हर गांठ में मिट्टी फंसी रहती है। काटे हुए सभी अदरक का फाइन पेस्ट बना लिया है। अगर इसमें एक आध गुठली रह जाए तो फेंके नहीं, वह चाय में डालने के काम आ जाएगा। इसमें डालने के लिए यहाँ पे हमने देसी घी और चीनी लिया है। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे बर्तन गरम कर लिया है। बर्तन गर्म होते ही देसी घी डाल देंगे। यहाँ पे हमने छोटा बर्तन लिया है क्योंकि हमें थोड़ी क्वांटिटी में बनाना है। इसमें घी थोड़ा सा ज़्यादा ही लगता है। आप चाहें तो सरसों के तेल में भी बना सकते हैं, वो भी फ़ायदा करेगा हमारे शरीर को। जब घी अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें अदरक का पेस्ट डाल देंगे। ध्यान रहे पेस्ट डालते समय वह छटकता है, इसलिए थोड़ा सावधान रहें। अदरक के पेस्ट को एक साथ नहीं डालें, पहले थोड़ा थोड़ा डालें, उसके बाद सब अदरक के पेस्ट को डाल दें। अदरक के पेस्ट को डाल के चला लेंगे ताकि चिपके नहीं। अब यहीं पे चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। इसमें चीनी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें, अगर कम डालेंगे तो अदरक का स्वाद तीखा होता है, जिससे बच्चे खाना पसंद ही नहीं करेंगे। अब इनको लो फ्लेम पे चलाते हुए पकाना है। रुक रुक कर इसको चलाते रहें, नहीं तो नीचे से जलने लगेगा। इसमें हमने घी और चीनी ज़्यादा ही डाला है, तो एक तरह से समझिए हम अदरक का हलवा बना रहे हैं। इसको चलाते हुए कलर चेंज होने तक पकाना है। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, केवल घी में पकाया है, इसलिए हम इसको लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। इसको ज़्यादा से ज़्यादा 8 दिन तक रखें। और ये देखिए एक तरह से हमारा अदरक का हलवा तैयार हो गया है। ज़रूरी नहीं है कि आपको सर्दी, खांसी, जुखाम हो तभी यह बनाएं। आप चाहें तो ऐसे भी बना के खा सकते हैं। यह हमारे शरीर में गर्माहट बनाए रखता है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक। नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।